Before starting our current class, students, I want to say one thing, that don't be afraid of science subject. I will try to explain most of the topics in Hindi also to have a better understanding. Now, in last classes, we learned chemical reaction and chemical equation. In this class, we have to learn types of chemical reactions. There are five types of chemical reactions. Number 1, combination reaction. Number 2, decomposition reaction. Number 3, displacement reaction. Number 4, double displacement reaction. Number 5, oxidation and reduction reaction. Now let us start one by one types of chemical reaction. First one is combination reaction. For this, activity is 1.4. Material required: beaker, water and few amounts of calcium oxide. Method: take a small amount of calcium oxide or quicklime in a beaker. Slowly add water to this. Touch the beaker as shown. What is the reaction of this activity? Reaction is calcium oxide in solid state combined with water in liquid state. It gives calcium hydroxide in aqueous state and energy or heat. Do you know what is the name of calcium oxide and calcium hydroxide? Calcium oxide is known as quicklime and calcium hydroxide is known as slaked lime. There are so many examples of combination reaction. Next example is carbon in solid state combined with oxygen in gaseous state. It gives carbon dioxide in gaseous state. Next, hydrogen in gaseous state combined with oxygen in gaseous state, it gives water in liquid state. In activity 1.4, we also observe that a large amount of heat is absorbed. Here, look at here, okay? Then we can say that reaction in which heat is released along with the formation of products are called exothermic reaction. Other example of exothermic reaction: burning of natural gas. Reaction of this is methane in gaseous state plus oxygen in gaseous state. It gives carbon dioxide in gaseous state and water in gaseous state. Or we can say that methane in gaseous state combined with oxygen in gaseous state, it gives carbon dioxide in gaseous state and water in gaseous state. Do you know that respiration is an exothermic reaction? No. Yes, respiration is an exothermic process. Do you know what is the reaction? Yes, look at this. Glucose in aqueous state combined with oxygen in aqueous state, it gives carbon dioxide in aqueous state plus water in liquid state and energy. Another example of exothermic process is decomposition of vegetable matter into compost. Now, second reaction. Second type of reaction is decomposition reaction. For this reaction, there are four activities in this chapter. Let us start one by one. Activity 1.5. Material required: a pair of tongs, burner, boiling tube, ferrous sulfate crystal. Process: take 2 grams of ferrous sulfate crystal in a dry boiling tube. Note the color of ferrous sulfate crystal. Heat the boiling tube over the flame of the burner or spirit lamp. Now look the reaction. Ferrous sulfate in solid state in the presence of heat, it gives ferric oxide in solid state plus sulfur dioxide in gaseous state plus sulfur trioxide in gaseous state. We can see that a single reactant breaks down to give simpler products. There are 3 products: 1,
2 and 3. This type of reaction is known as decomposition reaction in Hindi. जब एक बड़ा कोई रिएक्टेंट लेते हैं और उसको ब्रेक डाउन करते हैं किसी भी चीज के प्रेजेंस में, तो वो अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाता है, छोटा छोटा प्रोडक्ट्स बनाता है। इस रिएक्शन को क्या कहते हैं? डिकम्पोजिशन रिएक्शन। सिंपली आप समझ लिए, डिकम्पोज का मीनिंग क्या होता है? डिकम्पोज का मीनिंग होता है एक सब्सटेंस से अलग अलग सब्सटेंस में टूट जाना। तो यहाँ पर डिकम्पोजिशन में हम लोग देख रहे हैं कि फेरस सल्फेट जो है वो तीन छोटे छोटे सब्सटेंस में टूट गया है। तो इस तरह के रिएक्शन को क्या कहा जाता है? डिकम्पोजिशन रिएक्शन। दूसरा एग्जाम्पल है डिकम्पोजिशन रिएक्शन का, कैल्शियम ऑक्साइड इज कॉल्ड क्विक लाइम और लाइम। इट ब्रेक डाउन इन द प्रेजेंस ऑफ इट इनटू कैल्शियम ऑक्साइड एंड कार्बन डाइऑक्साइड। दिस इज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ डिकम्पोजिशन रिएक्शन। दिस वन, लुक एट दिस, दिस वन। एंड वट इज द नेम ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट? द कैल्शियम कार्बोनेट नेम इज लाइम स्टोन। ओके, दिस इज द न्यू थिंग। नेक्स्ट एक्टिविटी, एक्टिविटी 1.6। फॉर दिस मटीरियल रिक्वायर्ड अ पेयर ऑफ टॉन्ग्स, बॉयल इन टेस्ट ट्यूब, लेड नाइट्रेट एंड बर्नर। प्रोसेस, टेक अबाउट 2 ग्राम ऑफ लेड नाइट्रेट पाउडर इन अ बॉइलिंग ट्यूब। होल्ड द बॉइलिंग ट्यूब विद अ पेयर ऑफ टॉन्ग्स एंड हिट इट ओवर अ फ्लेम। नाउ लुक द रिएक्शन, हियर इज द रिएक्शन। Lead nitrate in solid state in the presence of heat, it gives lead oxide in solid state plus nitrogen dioxide in gaseous state plus oxygen. In Hindi, lead nitrate powder को जब हम test tube में, boiling test tube में लेके गर्म करते हैं तो ये अलग अलग products देता है हमें। पहला प्रोडक्ट है लेड ऑक्साइड, दूसरा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और तीसरा है ऑक्सीजन। तो यहां भी क्या हो रहा है कि एक रिएक्टेंट से अलग अलग प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, इट मींस ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। नेक्स्ट एक्टिविटी, एक्टिविटी 1.7। दिस एक्टिविटी इज लिटिल बिट लॉन्ग, सो आई विल एक्सप्लेन डायरेक्टली इन हिंदी। मटेरियल रिक्वायर्ड्स, फर्स्ट प्लास्टिक मग चाहिए एक हमको, कुछ अमाउंट में वाटर चाहिए, 2 रबर स्टॉपर चाहिए, 2 इलेक्ट्रोड चाहिए जिसमें से एक को एनोड और दूसरे को कैथोड कहा जा रहा, 1 स्विच चाहिए, 1 6 वोल्ट का बैटरी चाहिए एंड 2 टेस्ट ट्यूब चाहिए। प्रोसेस, एट फर्स्ट प्लास्टिक मग के बॉटम में 2 छेद कर देंगे। छेद करने के बाद वहां पर रबर स्टॉपर लगा देंगे, उस रबर स्टॉपर के हेल्प से दोनों इलेक्ट्रोड को इसमें फिट कर देंगे। अब इस मग में पानी डाल देंगे, पानी कितना डालना है? पानी इतना डालेंगे जिससे ये इलेक्ट्रोड पानी में भींगा रहे, डूब जाए। फिर हम दोनों इलेक्ट्रोड को 6 वोल्ट के बैटरी से कनेक्ट कर देंगे बाय अ स्विच। अब स्विच को ऑन करेंगे, फिर जो हमारे पास 2 टेस्ट ट्यूब था इन दोनों में पानी भरकर इस इलेक्ट्रोड के ऊपर में पलट देंगे, उल्टा करके ऐसे सेट कर देंगे जैसा यहां हमें दिख रहा है। थोड़ी देर के बाद हम क्या देखते हैं कि ये दोनों टेस्ट ट्यूब में कुछ बबल्स दिखाई दे रहे हैं। वो बबल्स क्या है? ये बबल्स गैसेस हैं। एक गैस का नाम है ऑक्सीजन और दूसरे गैस का नाम है हाइड्रोजन। ऑक्सीजन किस इलेक्ट्रोड पर बन रहा है? तो एनोड पर बन रहा है। ऑक्सीजन कहाँ निकल रहा है? एनोड पर निकल रहा है। और हाइड्रोजन कहाँ निकल रहा है? कैथोड के ऊपर निकल रहा है। तो ये 2 गैस निकल रहा है। अब हम कैसे कह सकते हैं कि ये जो एक्टिविटी है वो डिकम्पोजिशन रिएक्शन से रिलेट करता है? हाँ, कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि पहले तो वाटर था और वाटर को हम इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू रिएक्ट करवाए, यानी इसको डिकम्पोज करने की कोशिश की। तो जब हम डिकम्पोज कर रहे हैं वाटर को तो एक ऑक्सीजन गैस और दूसरा हाइड्रोजन गैस बन रहा है, तो ऑब्वियसली ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन हुआ क्योंकि वाटर
अब हम लोग एक बार पीछे देखते हैं कि वाटर कैसे बनता है, वाटर का फॉर्मूला क्या होता है। तो वाटर का फॉर्मूला होता है H2O, यानी हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से वाटर बनता है। तो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से वाटर बन रहा है, और बाद में क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पास होने के बाद कि ऑक्सीजन अलग एंड हाइड्रोजन अलग, तो हो गया ना डिकम्पोजिशन रिएक्शन। चलिए अब नेक्स्ट में आते हैं। दूसरा एक्टिविटी है एक्टिविटी 1.8। मटीरियल रिक्वायर्ड, 1 चाइना डिश एंड सम अमाउंट ऑफ सिल्वर क्लोराइड पाउडर। प्रोसेस, टेक अबाउट 2 ग्राम सिल्वर क्लोराइड इन अ चाइना डिश। प्लेस दिस चाइना डिश इन अ सनलाइट फॉर सम टाइम्स। व्हाट इज द रिएक्शन? रिएक्शन इज दिस, सिल्वर क्लोराइड इन सॉलिड स्टेट इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट इट गिव्स सिल्वर इन सॉलिड स्टेट प्लस क्लोरीन इन गैसियस स्टेट। एंड कलर इसका यदि देखा जाए तो कलर क्या होगा, जब हम सिल्वर क्लोराइड को पहले लेते हैं बिना सनलाइट के, तब इसका कलर व्हाइट होता है, और बाद में जब कुछ देर तक सनलाइट में इसको रख देते हैं तो इसका कलर हो जाता है ग्रे। ये एक्टिविटी भी हो गया। अब इसी एक्टिविटी की तरह, यानी कि 1.8 में जैसे हम सिल्वर क्लोराइड लिए थे, सिल्वर क्लोराइड की जगह पर हम सिल्वर ब्रोमाइड भी ले सकते हैं और उसको भी सेम एक्टिविटी में रख सकते हैं। सनलाइट के प्रेजेंस में सिल्वर ब्रोमाइड को लेंगे और कुछ देर के लिए छोड़ देंगे, तो क्या बन जाएगा, बनेगा सिल्वर इन सॉलिड स्टेट प्लस ब्रोमीन इन गैसेस स्टेट। ओके, अब ये वाला रिएक्शन जो हमारा है सिल्वर ब्रोमाइड का, ये कहाँ यूज होता है? इसका यूज होता है ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको रिमाइंड कर लेना। नेक्स्ट, वी हैव सीन दैट डिकम्पोजिशन रिएक्शन रिक्वायर एनर्जी ईदर इन द फॉर्म ऑफ हीट, लाइट और इलेक्ट्रिसिटी फॉर ब्रेकिंग डाउन द रिएक्टेंट्स। सो वी कैन से दैट द रिएक्शन इन विच एनर्जी इज एब्जॉर्ब्ड आर नोन एज एंडोथर्मिक रिएक्शन। एक नया रिएक्शन का डेफिनेशन आ गया हमारे पास। अब एंडोथर्मिक रिएक्शन यहाँ पर रहे, अब थोड़ा पहले याद कीजिए तो हमने एक और रिएक्शन बताया था, उसका नाम था एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अक्सर इन दोनों में डिफरेंसेस आ जाता है। तो क्या है एंडोथर्मिक रिएक्शन और एक्सोथर्मिक रिएक्शन? क्या हुआ एक्सोथर्मिक रिएक्शन? जिसमें रिएक्शन होने के बाद एनर्जी निकलता हो उसको कहेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी एनर्जी एग्जिट कर रहा है। और एंडोथर्मिक रिएक्शन किसको कहेंगे? एंडोथर्मिक रिएक्शन उसको कहेंगे कि जब हम रिएक्शन करवा रहे हैं, रिएक्शन करवाने के लिए जो हमको एनर्जी चाहिए, चाहे किसी भी फॉर्म में हो, हीट के फॉर्म में हो, लाइट के फॉर्म में हो, इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में हो, किसी के फॉर्म में हो, तो उस रिएक्शन को क्या कहा जाएगा? एंडोथर्मिक रिएक्शन। अब नेक्स्ट में आते हैं, थर्ड टाइप, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। फॉर दिस एक्टिविटी 1.9, मटीरियल्स रिक्वायर्ड, टेस्ट ट्यूब, थ्रेड, सम नेल्स, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। प्रोसेस, ये भी थोड़ा बड़ा है तो इसको भी मैं हिंदी में ही बता देती हूँ और समझ में भी जल्दी आ जाएगी, कि दो टेस्ट ट्यूब में अलग अलग काम हो रहा है, कभी ये काम हो रहा है, कभी ये काम हो रहा है, फिर कलर चेंज हो रहा है, तो वो हिंदी में ज्यादा अच्छे से जल्दी से समझ में आपको आ जाएगा। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो दो टेस्ट ट्यूब हमने लिया है, इन दो टेस्ट ट्यूब में कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को भर देते हैं, और जो नेल्स है हमारे पास, उस नेल्स में से एक नेल को निकाल करके इस तरह से इसमें हैंग कर देते हैं। ठीक है, हैंग करने के बाद कुछ देर तक अनडिस्टर्ब कंडीशन में इस टेस्ट ट्यूब को छोड़ देते हैं, फिर थोड़ी देर के बाद देखते हैं क्या हो रहा है। थोड़ी देर के बाद देखते हैं, जिसमें नेल हैंग किया हुआ था, ये टेस्ट ट्यूब है हमारा, इसको बी टेस्ट ट्यूब मान लेते हैं और इस वाले को ए टेस्ट ट्यूब मान लेते हैं। तो बी टेस्ट ट्यूब में नेल को हैंग किया था, यानी नेल को टांगा था, तो उसका कलर, उस टेस्ट ट्यूब के कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का कलर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा फेंट हो गया है, लेकिन जिसमें नहीं टांगा था हमने नेल्स को, उसका कलर ज्यों का त्यों है। कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन का कलर क्या होता है? ब्लू। तो उसका कलर ज्यों का त्यों है। अब सेकंड टेस्ट ट्यूब में, यानी कि बी टेस्ट ट्यूब में, जिसमें नेल्स को टांगे थे, उसका कलर क्यों फेंट हो गया? उसका कलर इसलिए फेंट हो गया कि कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से कॉपर निकल गया
और कॉपर निकल जाएगा, कॉपर की वजह से ही ब्लू कलर है, तो कॉपर निकल जाएगा तो ऑब्वियसली उसका कलर तो फेंट कर जाएगा। अब बात आती है कि ये कॉपर निकल के कहाँ गया, तो कॉपर निकल करके इस नेल्स में आके चिपक गया, इसके ऊपर एक लेयर में आ गया, इसलिए इस नेल का कलर हो गया ब्राउन। पहले जो नेल था इस बोर्ड के ऊपर आपको दो नेल दिखाई दे रहा होगा, वो दो नेल इसलिए दिखाई दे रहा है कि ये प्राइमरी कंडीशन में जब हम नेल को लिए थे तो ऐसा था सिल्वरी व्हाइट, लेकिन जब हम रिएक्शन करवाए तो एक नेल के साथ और वो इस नेल को यहाँ पे दिखाया जा रहा है ये ब्राउन कलर का हो गया, यानी कि नेल का कलर चेंज हो गया, नेल का कलर भी चेंज हो गया और इस टेस्ट ट्यूब में जो सॉल्यूशन था उसका भी कलर चेंज हो गया। अब इसको कैसे कहेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो आयरन है, आयरन क्या किया, जब इस कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में आया तो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से कॉपर को हटा दिया और हटा करके अपने ऊपर एक लेयर बना लिया, इट मीन्स कि इसके जगह को कॉपर के जगह को चेंज कर दिया, कॉपर के जगह को चेंज कर दिया यानी डिस्प्लेस कर दिया, इसलिए ये क्या हो गया डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। चलिए अब इसके रिएक्शन को देखते हैं। Fe इन सॉलिड स्टेट प्लस कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन इन एक्वस स्टेट इट गिव्स आयरन सल्फेट और FeSO4 इन एक्वस स्टेट प्लस कॉपर इन सॉलिड स्टेट। In this reaction, iron has displaced or removed another element, that is copper, from the copper sulfate solution, and this reaction is known as displacement reaction. और भी examples हैं displacement reaction के, वो क्या क्या हैं? ये सब है 1.25, 1.26. चलिए आप next reaction में आते हैं, next type of reaction में, वो है double displacement reaction. जिस प्रीवियस रिएक्शन का जो नाम था वो था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, उसमें क्या हो रहा था एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को डिस्प्लेस कर दे रहा था, जैसे वहां पर आयरन कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया। अब इस जो ये जो टाइप है इसका नाम है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, यानी दो बार इधर उधर होगा, दो बार चेंजेज होंगे। अब देखते हैं कैसे हो रहा है, तो पहले रिएक्शन को ही देख लेते हैं, रिएक्शन को समझते हैं फिर एक्टिविटी को देख लेंगे। रिएक्शन में क्या हो रहा है कि अपना यहाँ पर सोडियम सल्फेट है एक्वस स्टेट में प्लस बेरियम क्लोराइड है एक्वस स्टेट में, ये दोनों को जब हम रिएक्ट करा रहे हैं तो क्या बन रहा है बेरियम सल्फेट सॉलिड स्टेट में एंड सोडियम क्लोराइड एक्वस स्टेट में। अब इसमें क्या हो रहा है, अब इसमें देखिए यहाँ पर इस कंपाउंड को ध्यान से देखने की जरूरत है, इसमें क्या क्या है सोडियम एंड सल्फेट, यहाँ क्या है बेरियम एंड क्लोरीन, चूंकि Cl2 लिखा है तो इसको क्लोराइड कहेंगे। प्रोडक्ट में आते हैं, यहां बेरियम और यहां सल्फेट, यहां क्या है सोडियम और यहां क्लोराइड, क्या हो रहा है इस रिएक्शन में, कैसे समझ रहे हैं कि डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, दो रिएक्टेंट्स है हमारे पास, ठीक है, बड़ा बड़ा कंपाउंड है, इस कंपाउंड को बीच से ब्रेक कर देते हैं, सोडियम को अलग सल्फेट को अलग, इसको भी ब्रेक करते हैं बेरियम को अलग क्लोराइड को अलग, अब दोनों का एक एक पार्ट एक दूसरे से एक्सचेंज हो जा रहा है, जैसे हम कह सकते हैं कि सोडियम जो है यहां से उठ करके बेरियम के पास आ गया और बेरियम यहां से उठ करके सोडियम के पास चला गया, तो अब देखते हैं प्रोडक्ट में क्या हो रहा है, राइट, यहां क्या बन गया बेरियम सल्फेट, यहां का सल्फेट रिएक्टेंट वन का जो सल्फेट है अपनी जगह पर ही है, लेकिन दूसरा जो रिएक्टेंट था उसका बेरियम यहाँ आ गया। सेकंड में देखते हैं प्रोडक्ट में क्या हो रहा है, यहाँ क्लोरीन जहाँ था यानी क्लोराइड जहाँ था वो वही है, लेकिन फर्स्ट रिएक्टेंट का सोडियम यहाँ आ गया सेकंड प्रोडक्ट्स में, तो इस तरह से हम देख रहे हैं क्या कि डबल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, यानी दो दो एलिमेंट का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो इस तरह के रिएक्शन को क्या कहते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इस रिएक्शन में एक्टिविटी जब हम कराते हैं तो नीचे में कुछ थिक सा सब्सटेंस हमें दिखता है जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं प्रेसिपिटेट, और प्रेसिपिटेट वाले रिएक्शन को क्या कहा जाएगा, कहा जाएगा प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। किसको कहा जाएगा अब डिफाइन कर देती हूँ इसको, एनी रिएक्शन दैट प्रोड्यूसेस अ प्रेसिपिटेट कैन बी कॉल अ प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। चलिए अब आगे आते हैं,
डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं शॉर्ट में. सच रिएक्शन इन विच देयर इज एन एक्सचेंज ऑफ आयंस बिटवीन द रिएक्टेंट्स एस लगा हुआ है, यानी दोनों रिएक्टेंट्स के बीच में आयन का डिस्प्लेसमेंट हुआ. दिस रिएक्शन इज नोन एज डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. आई रिपीट, such reaction in which there is an exchange of ions between the reactants are called double displacement reaction. Ab last type aa gaya aapka oxidation and reduction. This is the fifth type of reaction. For this activity 1.11, material requires burner, tripod stand, wire gauge, china dish and copper powder. अब यहाँ पे दो अलग अलग टर्म आ गए, दो अलग अलग नेमिंग आ गए, ये आपने अभी तक नहीं पढ़ा है. चलिए इसको पहले डिस्क्राइब कर देती हूँ. ये वायर गेज क्या होता है? वायर गेज नेट बना होता है, आयरन का पतला पतला नेट बना होता है जिसको हम लोग स्टैंड के ऊपर रखते हैं. कौन सा स्टैंड? तो ट्राइपॉड स्टैंड के ऊपर. तो ट्राइपॉड स्टैंड क्या होता है? ट्राई मीन्स होता है थ्री, यानी थ्री लेग्स वाला कोई स्टैंड हो जो केमिस्ट्री लैब में रखा हो तो उसको क्या कहा जाएगा? ट्राइपॉड स्टैंड. इस ट्राइपॉड स्टैंड के नीचे में हम लोग बीच में कह सकते हैं कि बीच में हम बर्नर को लगाते हैं और इसके ऊपर किसी भी सब्सटेंस को गर्म करने के लिए इक्विपमेंट्स रखते हैं. अब डायरेक्ट यदि गैस बर्नर के ऊपर किसी इक्विपमेंट्स को रखा जाए तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं. इसलिए ये वायर गैस का यूज किया जाता है. ये वायर गैस को ट्राइपॉड स्टैंड के ऊपर रख देते हैं और फिर जिस भी सब्सटेंस को हमें गर्म करना है, जिस भी इक्विपमेंट्स में लेके गर्म करना है, उसको आसानी से गर्म कर सकते हैं. तो इसका ये यूज है वायर गैस का एंड ट्राइपॉड स्टैंड का. चलिए अब आते हैं कि हो क्या रहा है. रिएक्शन में हो रहा है कि एक चाइना डिश में कॉपर पाउडर को ले लिए हैं और उसको गर्म कर रहे हैं. गर्म करने के बाद ये क्या हो रहा है? इसमें कुछ चेंजेज आ रहे हैं. उस चेंजेस को हम ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन से रिलेट करते हैं. चलिए आते हैं रिएक्शन में देखते हैं. कॉपर प्लस ऑक्सीजन इन द प्रेजेंस ऑफ इट गिव्स कॉपर ऑक्साइड. वाओ, कॉपर प्लस ऑक्सीजन इन द प्रेजेंस ऑफ इट गिव्स कॉपर ऑक्साइड. ऐसा तो कुछ हो नहीं रहा है, लेकिन हाँ कुछ तो हो रहा है. क्या हो रहा है अभी देखते हैं. कॉपर के साथ हम ऑक्सीजन को रिएक्ट करा रहे हैं तो क्या हो रहा है? ये दोनों मिल जा रहा है और दोनों मिल करके क्या बना रहा है? कॉपर ऑक्साइड. अब इसको दूसरी तरह से समझाती हूँ जो कभी फिर जिंदगी में नहीं भूलोगे. कैसे? ऑक्सीजन कैसा होता है? गोल गोल होता है ऑक्सीजन. वो गोल गोल ऑक्सीजन कॉपर के साथ आके चिपक गया यहाँ. तो जब ऐसा हो रहा है कि ऑक्सीजन मतलब गोल गोल सा किसी दूसरे एलिमेंट के साथ आके चिपकता है तो उसको क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन रिएक्शन. हो गया ना, अब ये कभी नहीं भूलोगे. ओ से ऑक्सीडेशन और ओ आकर के ही दूसरे एलिमेंट में चिपक गया है, यानी उसके साथ कंबाइंड हो गया और बना क्या लिया? कॉपर ऑक्साइड. तो इस रिएक्शन को क्या कहेंगे? ऑक्सीडेशन रिएक्शन. इसके रिवर्स में हम कह सकते हैं कि जब ऑक्सीडेशन अटैच नहीं हो रहा हो तो उसको क्या कहा जाएगा? रिडक्शन रिएक्शन, इसके रिवर्स वाला. और इसको दूसरी तरह से डिफाइन कर सकते हैं. कैसे उसको डिफाइन कर सकते हैं कि अब यहां पर हम लोग कॉपर ऑक्साइड को ले लेते हैं. इसको समझने के लिए कॉपर ऑक्साइड को ले लिया. कॉपर ऑक्साइड को हम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करा रहे हैं इन द प्रेजेंस ऑफ हीट. तो क्या हो रहा है कि ये जो कॉपर ऑक्साइड का ऑक्सीजन है वो हट जा रहा है, निकल जा रहा है. निकल के कहाँ जा रहा है? निकल के हाइड्रोजन के पास आ जा रहा है. तो जब यहाँ का ऑक्सीजन यहाँ से हट के ऑक्सीजन के हाइड्रोजन के पास आ गया तो वो कौन सा कंपाउंड बना लिया? बना लिया H2O, यानी कि वाटर. तो अब इस रिएक्शन को क्या बोलेंगे? रिडक्शन. क्योंकि पहले वाले में जब ऑक्सीजन आके अटैच हो रहा था तो ऑक्सीडेशन कहला रहा था. यहाँ पर ऑक्सीजन इससे डिटैच हो रहा है तो इसको क्या कहेंगे? रिडक्शन, रिडक्शन रिएक्शन. अब इसको दो छोटे छोटे टर्म में बताती हूँ कि क्या कहा जाता है. एक टर्म आता है ऑक्सीडाइज एंड दूसरा टर्म आता है रिड्यूस्ड. बाय डेफिनेशन इफ अ सब्सटेंस गेन ऑक्सीजन ड्यूरिंग अ रिएक्शन इट इज सेड टू बी ऑक्सीडाइज्ड. इफ अ सब्सटेंस गेन्स ऑक्सीजन ड्यूरिंग अ रिएक्शन इट इज सेड टू बी
oxidize. Look at this, oxidize. Second term is reduce. If a substance losses oxygen during a reaction, it is said to be reduced. तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, रिड्यूज हो रहा है. अब इसको और एक टिप्स दे करके समझाती हूँ. रिड्यूज मतलब होता है, ऐसे लिटरल मीनिंग देखे तो रिड्यूज मतलब पतला होना. तो यहाँ पर इस कंपाउंड में कॉपर ऑक्साइड जो था थोड़ा मोटा था, लेकिन यहाँ क्या दिख रहा है हमें, थोड़ा पतला सा दिख रहा है. तो पतला हो गया तो इट मीन्स क्या हुआ, इसका हेल्थ रिड्यूज कर गया. तो हम क्या कहेंगे इसको केमिस्ट्री के टर्म में, रिड्यूज होना. तो यहाँ पर रिडक्शन रिएक्शन हो रहा है. चलिए अब ये दोनों रिएक्शन आगे आकर के एक नया टर्म देता है, क्या, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन. ये क्या हो गया, इसमें तो ऑक्सीडेशन भी आ रहा है एंड रिडक्शन भी आ रहा है, राइट. जब दोनों रिएक्शन किसी एक इक्वेशन में हो रहा हो तो उसको क्या कहा जाएगा, ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन. लुक एट दिस, कॉपर ऑक्साइड एड विथ हाइड्रोजन इन द प्रेजेंस ऑफ हीट, इट गिव्स कॉपर एंड वॉटर. Look at this again. In Hindi, copper oxide यहाँ पर है, इसको हम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं इन द प्रेजेंस ऑफ हीट, हीट के प्रेजेंस में रिएक्ट करवा रहे हैं. तो क्या क्या हो रहा है, दो अलग अलग प्रोडक्ट बन रहे हैं, कॉपर बन रहा है एंड वॉटर बन रहा है. लेकिन इसको हम कैसे कहेंगे कि ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन है, हाँ कहेंगे, बिल्कुल कहेंगे, क्योंकि इसमें ऑक्सीडेशन भी हो रहा है एंड रिडक्शन भी हो रहा है. तो कैसे हो रहा है ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन यहाँ पर हाइड्रोजन के पास ऑक्सीजन नहीं था, लेकिन ये एक ऑक्सीजन को अपने पास रख लिया, यहाँ पर अटैच कर लिया, तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया तो ऑब्वियसली ऑक्सीडेशन रिएक्शन. दूसरा केस देखते हैं, यहाँ पर कॉपर ऑक्साइड जो है ये थोड़ा मोटा सा है, लेकिन अपने ऑक्सीजन को हटा दिया यानी रिड्यूज हो गया कॉपर में, तो यहाँ पर कौन सा रिएक्शन हो गया, रिडक्शन. चूंकि एक ही इक्वेशन में दोनों रिएक्शन हो रहा है, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, so it is known as oxidation reduction reaction. Now by definition, one reactant gets oxidized while the other gets reduced during a reaction. Such reaction are called oxidation reduction reaction, or iska dusra naam kya, redox reaction. Chaliye aur bhi examples hain yahan par, aap dekh lenge 1.31 and 1.32. आगे आते हैं लास्ट टॉपिक में. लास्ट टॉपिक क्या है इस चैप्टर का, हैव यू ऑब्जर्व द इफेक्ट ऑफ ऑक्सीडेशन रिएक्शन इन एवरीडे लाइफ, क्या आपने देखा है. हाँ, जनरली जो हमें दिखता है वो क्या क्या दिखता है, पहला टर्म दिखता है कोरोजन और दूसरा दिखता है रेंसिडिटी. कोरोजन क्या होता है, कोरोजन को सिंपली हिंदी में ही समझा देती हूँ. कोरोजन का मतलब हुआ कि जब किसी भी एलिमेंट को हम बाहर छोड़ देते हैं या किसी के साथ रिएक्ट कराते हैं, तो वो यदि ऑक्सीडाइज हो जा रहा है तो उसको कहेंगे कोरोजन, कोरोड होना, नॉट कोरोजन, कोरोड होना. अब एक एग्जांपल लेते हैं आयरन का. आयरन को यदि हम या एक नेल को बाहर छोड़ दिए, नया खरीद करके लाए और थोड़े दिन के लिए उसको बाहर ऐसे यूं ही छोड़ दिए प्लास्टिक पॉलिथीन से निकाल करके, तो हम क्या देखेंगे, कुछ दिन के बाद देखेंगे वो आयरन नेल जो है वो ब्राउन कलर का हो गया. अब ब्राउन कलर का क्यों हो जाता है, क्योंकि वो ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में आकर के ऑक्सीडाइज हो जाता है और वो ब्राउन कलर का हो जाता है. ऑक्सीडेशन ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में भी और थोड़े उसको ह्यूमिडिटी भी चाहिए, जब ऑक्सीजन एंड ह्यूमिडिटी दोनों ले लेता है तो वो ब्राउन कलर का हो जाता है और इसको क्या कहा जाता है, रस्टिंग ऑफ आयरन. लेकिन ये कोरोजन के कैटेगरी में ही आता है. बहुत सारे बच्चे को ये कंफ्यूजन होता है कि रस्टिंग ऑफ आयरन क्या है, रस्टिंग ऑफ आयरन भी क्या है, अभी मैंने बताया कि वो भी कोरोजन के कैटेगरी में ही आता है. लेकिन क्या दूसरे एलिमेंट्स भी कोरोड होते हैं, हाँ होते हैं, बिल्कुल होते हैं, और इससे क्वेश्चन भी आता है कैसे होते हैं. आपने देखा होगा ज्वेलरी को, सिल्वर ज्वेलरी को कुछ दिन तक यदि बाहर रखा जाए तो ब्लैक कलर का हो जाता है. कॉपर को आपने देखा होगा, कॉपर के यूटेंसिल हमारे घर में होते हैं, उसको कुछ दिन तक बाहर रखते हैं या उसका यूज करते हैं तो वो ग्रीन कलर का कोटेड हो जाता है. तो ये सब क्या है, ये सब कोरोजन है, ये सब कोरोजन के एग्जांपल है. चलिए अब रस्टिंग ऑफ आयरन का डेफिनेशन देखते हैं क्या है. आयरन आर्टिकल्स आर शाइनी व्हेन न्यू बट गेट कोटेड विथ अ रेडिश ब्राउन पाउडर व्हेन लेफ्ट फॉर सम टाइम. दिस प्रोसेस इज कॉमनली नोन एज रस्टिंग ऑफ आयरन.
नेक्स्ट टॉपिक इज लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, रेंसिडिटी। अब रेंसिडिटी क्या होता है? रेंसिडिटी होता है, वहां तो हम लोग जस्ट प्रीवियस टॉपिक में हम लोग एलिमेंट की बात कर रहे थे, लेकिन यदि कोई खाने का मटेरियल, खाने का सामान हम बाहर छोड़ देते हैं तो क्या वो भी ऑक्सीडाइज हो जाता है? यस, वो भी ऑक्सीडाइज हो जाता है। और जब कोई खाने का सामान ऑक्सीडाइज हो जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? रेंसिडिटी। ठीक है, अब रेंसिडिटी हो रहा है किसी खाने के सामान में या नहीं हो रहा है कैसे समझेंगे? गर्मी का दिन, एग्जाम्पल लेते हैं, गर्मी का दिन है, समर का टाइम है, जैसे कि अभी है, तो इस समर के टाइम में हम सब्जी कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं बाहर ही, बिना फ्रिज में रखे हुए। तो कुछ घंटों के बाद क्या देखते हैं, कुछ सब्जी का टेस्ट और स्मेल कुछ अलग सा हो गया, तो वो क्या हो रहा है वहां पर? वो रेंसिडिटी ही हो रहा है, क्योंकि उसका टेस्ट भी चेंज हो रहा है, उसका स्मेल भी चेंज हो रहा है, तो वो ऑक्सीडाइज हो जा रहा है। तो इसका मतलब है कि हाँ, फूड आइटम्स भी ऑक्सीडाइज होते हैं और वो रेंसिडिटी के कैटेगरी में आते हैं। चलिए अब आते हैं हम लोग डेफिनेशन के फॉर्म में। व्हेन फैट्स एंड ऑयल्स आर ऑक्सीडाइज्ड, दे बिकम रेंसिड एंड देयर स्मेल एंड टेस्ट चेंज, ऐसा हो जाता है। लेकिन एक बात आपको पता है, हम लोग इतने सारे सामान सब खरीद के खाते हैं, खाने वाला फूड आइटम्स हम लोग मार्केट से खरीद के खाते हैं, तो वो कैसे रह जाता है बिना ऑक्सीडाइज हुए? है ना क्वेश्चन? अच्छा हाँ, वो इसलिए रह जाता है क्योंकि वो रैपर में पैक रहता है और रैपर के अंदर में नाइट्रोजन गैस को फिल कर दिया जाता है, तो जिसकी वजह से वो जो फूड आइटम्स है जो रैपर के अंदर में है वो ऑक्सीडाइज नहीं होता है और जब भी हम खाते हैं तो हमें फ्रेश ही लगता है। That's it. अब चैप्टर आपका खत्म हो गया। एक इम्पॉर्टेंट नोटिस है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। एट द एंड ऑफ द एवरी चैप्टर अ वीडियो विल बी अपलोडेड विद द नेम ऑफ क्वेश्चन कॉर्नर विच विल इंक्लूड the probable question which may come from that chapter. Thanks for watching. Don't forget to click the subscribe button and hit the bell icon. If you have any doubt, mention in the comment section below. See you in next class.